कोरोना से संक्रमित लोगों को बुखार, गले में खराश होना, सूखी खांसी, मांसपेशियों में दर्द और सांस लेने में तकलीफ के अलावा कुछ अन्य तरह की दिक्कतें भी हो सकती हैं। क्या है वो दिक्कतें, आइए बताते हैं आपको। कोरोना वायरस का कहर पूरी दुनिया पर जारी है, जिसमें भारत भी है। तेजी से फैल रही इस महामारी के रोकथाम के लिए अब तक कोई दवा इजाद नहीं हो पाई है। इस संक्रमण से बचने के लिए लोग कई तरह की सावधानियां बरत रहे हैं। इसके लक्षण आम सर्दी जुकाम की तरह हैं। बुखार आना, गले में खराश होना, सूखी खांसी, मांसपेशियों में दर्द, सांस लेने में तकलीफ इसके लक्षण हैं। लेकिन अब इसके कुछ नए लक्षण भी सामने आए हैं। जर्मनी के एक्सपर्ट्स ने जो नए लक्षण बताए हैं, उसके मुताबिक कोरोना से संक्रमित लोगों में सूंघने और स्वाद लेने की क्षमता खराब हो जाती है। ये लक्षण 66% मरीजों में दिखा। एक अन्य नए लक्षण में डायरिया भी हो सकता है। ये लक्षण कोरोना के 30% मरीजों में दिखाई दिया है। इस तरह वायरस से संक्रमित ज्यादातर मरीजों में पहले बुखार होता है। इसके अलावा थकान, मांसपेशियों में दर्द, सूखी खांसी भी हो सकती है। वहीं कुछ लोगों को 1 या 2 दिनों के लिए उल्टी या डायरिया का भी अनुभव हो सकता है। भारत में कोरोना के अब तक 250 मामले सामने आए हैं। इससे अब तक 4 लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं कोरोना वायरस से लड़ने में घनी आबादी भी एक बड़ा फैक्टर साबित होती है। इस हालात में भी कोरोना का खतरा बढ़ जाता है। भारत के लगभग हर शहर में एक इलाका ऐसा होता है जहां लोगों के घरों और लोगों के बीच की दूरी बेहद कम होती है। इस हालात में कोरोना वायरस के फैलने का खतरा और बढ़ जाता है। अगर आप हमारे वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ।